उधर आपको मून दिखेगा, सन दिखेगा और भी बहुत सारे प्लैनेट दिखेंगे और स्टार भी दिखेंगे। उधर आएगा मजा। आएगा मजा खेल का, बहुत मजा आएगा। अब चलते हैं कार में और चलते हैं नेहरू प्लैनेटेरियम। और अब हम नेहरू प्लैनेटेरियम में मिलेंगे। बाय। तो अब चलते हैं कार में, चलो। गाइस, अब हम पहुंच गए हैं नेहरू प्लैनेटेरियम। मेरे पीछे बोर्ड भी लगा है, आप देख सकते हैं। गाइस, इधर आप सब कुछ ले सकते हैं, टाइम और सब कुछ। और हमारी कार खड़ी हो गई, पर हम उससे कोई फर्क नहीं लगा। समझ रहे ना आप? लेकिन सुन के अच्छा लगा। तो अब चलते हैं नेहरू प्लैनेटेरियम के अंदर। चलो गाइस, आ जाओ। हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा। तो क्या नाचोगे? कैसा लगा मेरा मजाक? बहुत मजा आ रहा है।
नमस्कार, नेहरू तारामंडल में आपका स्वागत है। इंट्रोडक्शन देंगे और इंट्रोडक्शन के लिए आपको 3D क्लासेस का जरूरत नहीं है। फिलहाल आप इसमें घर में रखेंगे। प्रयासों के पश्चात उसने 2011 में बुद्ध की भावना शामिल कर। आश्चर्यजनक बात यह है कि लोहे का अंतर होने वाले इस छोटे से ग्रह की सतह पृथ्वी, चांद या फिर मंगल की सतह से काफी अलग है। मैसेंजर उत्तरी ध्रुव के करीब पाए गए कुछ अजीब मिशनों को भी इकट्ठा कर रहा है। गाइस, अब हम आइशो खत्म। पर हमने आपको शो नहीं दिखाया क्योंकि शो में ऐसा स्नेक आया था, मैं तो डर ही गया था, इसलिए दिखा नहीं पाया। स्टार बिल्डिंग्स, डायनासोर और सैटेलाइट, क्रोकोडाइल, सब था। पूरी दुनिया थी। जुपिटर, सैटर्न, अर्थ, मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपट्यून, सन भी था, सब कुछ था, गैलेक्सी भी थी। पर अब हम कर रहे हैं एग्जिट और अब हम करेंगे प्ले। सर तो बहुत बड़ा है, सर आप मैं उधर भाग के जाता हूँ। हेलीकॉप्टर में जा रही हूँ, पर अभी तक हेलीकॉप्टर कभी दिखी नहीं है, तो हम हेलीकॉप्टर के पास जा रहे हैं। चलो गाइस।
हेलीकॉप्टर में बैठ गए हैं। हाँ गाइस देख लो। वाले इस पुल ने यात्रा की दूरी 165 किलोमीटर कम कर दी है। मंडल विंड फार्म देखें, जो दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा परिचालित तटीय विंड फार्म है। वो पानी करने वाला हम ये क्यों दिखा रहा है? कितना अच्छा लग रहा है। अरे हम नीचे जा रहे हैं। जम्मू और कश्मीर में चिनाब सेतु देखें, जो दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे आर्च ब्रिज है, जो महान हिमालय श्रृंखला पर बना है। बनी अटल सुरंग दुनिया की सबसे लंबी हाईवे सिंगल ट्यूब टनल है। ये लद्दाख को पूरे साल कनेक्टिविटी और हमारे सशस्त्र बलों को रणनीतिक लाभ प्रदान करती है। सुबह होने को घूमने मिलेगी, शाम को होने को घूमने मिलेगी। अभी शाम हो गई, आप देख लो कितनी गाइस अब हम मिलेंगे और ऐसे मेरी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू, बाय, टाटा, सी यू।